हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आपका स्वागत है मेरे चैनल देसी कुकिंग के जायके में। आज हम बनाएंगे मेथी के पराठे। मेथी के पराठे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में भी टेस्टी लगते हैं। तो चलिए मेथी के पराठे बनाना शुरू करते हैं। आधी किलो ली हमने मेथी और मेथी को साफ कर लिया है। और मेथी के पराठे बनाने के लिए हम मेथी के पत्ते ही यूज करेंगे। और मेथी को हमने बारीक बारीक काट लिया है और 2 से 3 बार पानी डालकर हमने मेथी को अच्छे से धो लिया है। यहाँ पे हम लेंगे 400 ग्राम गेहूं का आटा। अब हम डालेंगे इसमें मेथी। यहाँ पे हम डालते हैं 2 छोटी चम्मच बेसन। बेसन से मेथी के पराठों में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। यहाँ पे हम डालते हैं आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच नमक, यानी कि स्वाद के अनुसार लेंगे नमक, 2 बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, 1 छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, 1 छोटी चम्मच लेंगे अजवाइन, हाथ से क्रश कर कर डालेंगे। आटा, मेथी और मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आटा, मेथी और मसालों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटे को गूंथेंगे। यहाँ पे हम डालते हैं 1 छोटी चम्मच घी। घी डालने से एक तो हमारे पराठे हैं वो सॉफ्ट बनेंगे, दूसरा हमारा आटा अच्छा लगकर पराठे के लिए तैयार होगा और आटा है वो हमारे हाथों के भी नहीं चिपकेगा। आटा हमारा लगकर तैयार हो गया है। यहाँ पे हम लेंगे थोड़ा सा सूखा आटा, इसकी हमें ज़रूरत पड़ेगी। अब हम लोई बनाना शुरू करते हैं। लोई हमारी बनकर तैयार हो गई है। अब हम लेंगे चकला बेलन और पराठे को बेलते हैं। यहाँ पे हम लगाएंगे 1 छोटी चम्मच घी। पूरे पराठे में घी लगाकर हमें ऐसे करते हुए पराठे को अच्छे से फिर से बेलना है। सभी पराठों को हमने बेलकर तैयार कर लिया है। यहाँ पे हम गैस ऑन करते हैं और लेंगे तवा और तवे को गर्म होने देंगे। तवा हमारा गर्म हो गया है। यहाँ पे हम डालेंगे पराठा और गैस को हमें लो मीडियम फ्लेम पर ही रखना है। एक साइड से पराठा हमारा सिक गया है। अब हम दूसरी साइड चेंज करेंगे। यहाँ पे हम लगाते हैं घी। घी लगाकर इसी तरह से पराठे को इस साइड से भी सेक लेंगे। पराठा हमारा बनकर तैयार हो गया है। इसी तरह से दूसरा पराठा भी सेक लेंगे। एक साइड से पराठा हमारा अच्छे से सिक गया है, दूसरी साइड से भी ऐसे ही पराठे को सेक लेंगे।
फ्रेंड्स देख सकते हैं हमारे पराठों का कलर कितना अच्छा आया है और हमारे पराठे कितने अच्छे बनकर तैयार हुए हैं। मेथी के गर्मा गर्म पराठे बनकर हमारे तैयार हैं। आप अपने मनपसंद सब्जी, अचार, चटनी, दही किसी के साथ भी खा सकते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।